वेलकम टू माय चैनल बी हैप्पी विथ हेल्थ। फूड है, ड्रैगन फ्रूट धीरे धीरे ग्रो हो रहा है। ऐसे लगा जाते हैं, इसकी ऐसी प्रोसेस होती है। ये यहाँ पे मुझको एक रास्ता मिल गया है। ये रहा, ऐसे इसका ड्रैगन फ्रूट के पत्ते होते हैं और मैं आपको कहता है ना, ये वाली पाइप दोनों साइड है। देख लो, धूप आएगी ऐसे बंद हो जाएगी। सुबह होता है तो खिल जाता है पूरे कमर जैसा। और यहाँ पे ड्रैगन फ्रूट ग्रो हो रहा है, देख लो। कितना अच्छे ट्रीज है, देख लो। नींबू का पेड़ है, इसमें तो नींबू नहीं है, मतलब हाँ एक मिला। आमड़ा का पेड़ है, एक नहीं है, बहुत सारा है। पूरे लाइन से पूरे खेत में आमड़ा का पेड़ ही है। बहुत अच्छा है आमड़ा, देख लो। ये बाम्बू का पेड़ है, इसमें बहुत बड़े हो जाते हैं, फिर इसमें से काट लिया जाते हैं। और मुझको दिखाया प्रोसेस हो रहा है, दिखाता हूँ आपको। हो रहा है ये रहा बाबू।
वाह, पेड़ से जामुन गिरे हैं, अच्छे होते तो मैं देखता हूँ। मजा आता है, अभी बहुत हवा चल रही है। शायद भगवान करे तो क्या अच्छा मिलता है भाई हमको। इस तरफ लकड़ के अंदर नहीं जाने का, उसके अंदर सांप भी होते हैं भाई साहब। ओ भाई साहब, ये भी अच्छा नहीं लगता है। किस्मत हमारी कैसी है भाई, गंदी। ओ एक अच्छा जामुन है, ये रहा। चढ़ने के लिए कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है भाई। ओ प्यारा सा भाई है। ओ भाई, इतनी बड़ी इतनी बड़ी इतनी बड़ी। ओ अभी आ गया है भाई। ओ आपको दिख रही होगी शायद, टेढ़ी हो गई है। कौन-सी वाली तो क्या आ गई है। मम्मी रोक दो। जाता है और इसमें से छोटे छोटे को इसमें ये रहा, देखो इसमें से पानी निकलता है। यहाँ पे भी है, पूरे खेत में लगाए गए हैं इस तरह। उस खेत में
18 साल के मैं जब हो जाऊंगा तब मेरा लाइसेंस आ जाएगा, आ जाएगा मतलब तब मैं स्कूटी में चला पाऊंगा। तो आसपास में मैं मम्मी मुझको सिखा देंगे तो मम्मी को मैं छोड़ के आऊंगा, वहाँ बाजार में इसको नहीं छोड़ सकता मैं। साइक्लोन जब आया था तब से गिर गया साइक्लोन की वजह से, और ये थांभला भी गिर गया। ये रहा यहाँ पे, ओ भाई ये तो पूरे बीच में से ही निकल गया, पूरा 2 टुकड़े हो गए। आगे भी है, देख लो, ये रहा दूसरा, तीसरा। बहुत फास्ट चला रही है, कितना ऊपर चला रही है आपको बताता हूँ, देख लो। अब तेज आ रही है। मोर है, देखो देखो जा रहा है हमारा, और डर रहा है। ये रहा, छुप गया, वो लोगों से डर का है हमसे।